फ्रेंड्स, आप भी रिंगटोन बना के यूट्यूब पर अपलोड करके लाखों रुपया कमा सकते हैं। दोस्त, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं संदीप ट्यूब चैनल। दोस्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। दोस्त, वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। रिंगटोन बनाने के लिए हमें काइन मास्टर ऐप की ज़रूरत होगी। दोस्त, हमने नीचे लिंक दे दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना काइन मास्टर ऐप। दोस्त, यहाँ पर हम एक फ्रेम ले लेंगे यूट्यूब का। दोस्त, हम एक इमेज ले लेंगे काला वाला। यहाँ पर इसको उतना बड़ा कर देते हैं। करने के बाद यहाँ पर हम फ़ोटो ले लेंगे। दोस्त, इसका लिंक हमने नीचे दे दिया है, इस फ़ोटो का लिंक। और दोस्त, हम इसे इतना बड़ा कर देंगे दोस्त। बड़ा करने के बाद दोस्त, यहाँ पर फिर हम लाइब्रेरी में चले जाएंगे दोस्त। जाने के बाद यहाँ पर हम एक बटन ले लेंगे, इसे ऐसे घुमा देंगे दोस्त। यहाँ पर कोने में रख देते हैं और इसे आरी आरी वाला कट कर देंगे दोस्त। कट करने के लिए आप पहले दोनों ले लेते हैं, तो इसको भी हमने ले लिया और इसको भी। और यहाँ पर हमें कट करना है। कट करने के लिए हम इस पे जाएंगे और इस पे, और मेरा कट हो गया। और इसको भी यहाँ पर गोला वाला जाएंगे और यहाँ पर दोस्त मेरा कट हो गया। इसको इतना छोटा कर देंगे दोस्त। हमको भी इतना छोटा कर देना है। ये देखिए, यहाँ पर इसको बराबर कर देंगे दोस्त, जरा देखने में थोड़ा लोगों को अच्छा लगे। ये दोस्त, यहाँ पर इसको इसे कर देते हैं और इसको घुमा देते हैं जैसे वो घूमा है। ये देखिए, और थोड़ा ये घुमा दिया। अब बीच में थोड़ा यहाँ पर एक शॉट डाल देना है हमें, जो बीच में देखते हैं। अब झिझिया तो नहीं है वहाँ पे, इसे हम डाल देते हैं। और यहाँ पर आप क्रोमा पे जाएंगे, यहाँ पे वैसे कर देंगे। यहाँ पे छोटा भी कर सकते हैं, लेकिन छोटा नहीं करेंगे, इसको थोड़ा बाहर कर देंगे दोस्त, जितना बड़ा है। ये देखिए, ये हमें सेट कर देना है बराबर से। ये देखिए, हमने सेट कर दिया है दोस्त। आप बढ़िया से बना के डालना है यूट्यूब पे, नहीं तो ये देखिए। अब इस बटन को थोड़ा यहाँ पर ये कर देंगे ऐसे, जो नहीं हिलता रहे थोड़ा। इसको भी यहाँ पर जाएंगे हम, यहाँ पर क्लिक कर देंगे जो हिलता रहे। यहाँ पे हम म्यूजिक ले लेते हैं दोस्त। म्यूजिक इन सब का नीचे लिंक हमने दे दिया है दोस्त। यहाँ पर म्यूजिक का भी लिंक हमने नीचे दे दिया है, कॉपीराइट फ्री है दोस्त। वहाँ से आप डाउनलोड करके रिंगटोन बना सकते हैं। दोस्त, यहाँ पर हमने रिंगटोन डाउनलोड ले लिया है। यहाँ पर ये है मेरा दोस्त। हम इसे यहाँ पर सेट कर देते हैं प्लस पे। ये मेरा डॉट हो गया दोस्त। ये देखिए, इसे हम बराबर में कर देते हैं दोस्त। ये देख लाल वाला, ये देखिए, ये रिंगटोन
इससे हम इतना दोस्त हम इसे यहाँ पर इतना कट कर देते हैं। यहाँ पर कैंची लिपनिशन पे जाएंगे और इसे हम इधर कट कर देते हैं और इसको भी थोड़ा कट कर देते हैं। ये देखिए म्यूजिक को भी जितना जितना दोस्त म्यूजिक है वहाँ पे अपना पे हम बराबर कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्त हमने बराबर कर लिया। अब भी ऐसे बराबर कर लेना, इसको भी हम बराबर कर लेते हैं। बराबर साइज में कर लेना दोस्त। ये देखिए, ये देखिए म्यूजिक को बराबर कर लेना दोस्त। इसको ऐसे और थोड़ा डाउन देना बराबर है दोस्त। ये देखिए, ये देखिए दोस्त हमने बराबर कर लिया है दोस्त। ये देखिए सुना रहा हूँ आपको। मान लिया हमने है प्यार नहीं तुमको, तुम याद नहीं हमको, हम याद नहीं तुमको, बस देखा दोस्त हमने बना लिया। और ये जो झिरझिरा वाला है इसे हम थोड़ा नीचे कर देते हैं, इसके बड़ा कर देते हैं दोस्त। इसे थोड़ा हम रंग भर देते हैं। यहाँ पर हम जाएंगे दोस्त, यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पे क्लिक कर मान लिया हमने देख है प्यार नहीं तुमको, तुम याद दोस्त। आप नहीं हमको, म्यूजिक का और फ़ोन बटन का तुमको फ़ोटो का सब का लिंक हमने नीचे दे दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड करके बना के और रिंगटोन पैसा कमा सकते हैं। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर देना।